ये दोस्तों फाइनली मिल गया है, नाग है। यहाँ फार्म हाउस के अंदर मिला। अच्छा बिग साइज का नाग है ये। दिखाते हैं आप लोगों को। ये फार्म के ऑनर हैं हमारे, और ये नाग है, और इस तरफ चूजे हैं, मुर्गियाँ। फोकस जला के देख सकते हैं किस तरह का है ये। सोनू तिल मूवमेंट नहीं कर।